के आधार पर चलाने का प्रयास किया जाता है, जिसके आधार पर मानव मस्तिष्क काम करता है। अब हम देखेंगे कैसे चिकित्सा क्षेत्र में एआई ने हमारी मदद की। सर बस इमरजेंसी है, पेशेंट को ब्रेन हेमरेज। इसे 2 दिन तक ऑब्जर्वेशन में रखो। आई थिंक ये होश में आ जाएगा। जीवन को सरल बना दिया। एआई ने हमारे दैनिक जीवन को बहुत सरल बना दिया। स्मार्ट